कपड़े ले आओ यार ना दवा तू जाना जान बताओ बता चावल में 5 मिनट बाद 5-10 मिनट थोड़ा कच्चे रह गए 2 साल बाद ना दो दे उन्होंने 30 रुपये पकाया प्याज चने ला 2 नान नहीं हो नान प्याज चने यार लाला किधर गया यार चावल मंगा लो आंडे लैन गया आंडे रहन दे चावल जा गया आंडे लेगा ते चावल जाएगा क्या आंडे तू लाई ते चावल चुक ले आया जान क्या चावल लाया आंडे तू जा ले आई उसको चावल मंगा लो गया ने बड़ा गया फटा के आके फटा के करो वो वाला ऊपर ला काशी वो फटा और करा रही
ਉਹ ਲੈ ਕੇ ਤੇ ਜੀ ਤੇਰਾ ਕੋਈ ਗਿਆ ਉਹਨੇ ਯਾਰ ਨੇ ਹਸਪਤਾਲ ਹੋ ਗਿਆ ਇਹ ਮਸ਼ਹੂਰੀ ਵਾਲੇ ਹੋ ਸਰ ਆਪਣਾ वीडियो बनवा ਲੈਣ ਗਿਆ ਕੋਫਤੇ ਹੈਗੇ ਨੇ ਪਹਿਲੇ ਆ ਗਈ 1 ਘੰਟਾ ਪਹਿਲੇ